हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैटरीपेयर अड्डा। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि यूएसटी के बैट की, और जिसकी काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन है। बॉटम साइड से आप देख सकते हो, ऐसे बैट बहुत से रिपेयर कर रहे हैं। तो एक और बैट आया ऐसा रिपेयर के लिए, और लगभग आते ही रहते हैं मोस्टली ऐसे बैट। थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से वीडियो अपलोड नहीं हो पाती। तो दोस्तों, आज इसमें हम यही दिखाएंगे कि ये बैट जिसकी इतनी क्रिटिकल सिचुएशन है कि अपने पैर पर खड़ा हो पाएगा या नहीं, खिलाड़ी से दोबारा खेल पाएगा या नहीं। तो आज इस बैट को हम जैसे बैट और सभी रिपेयर करते हैं उसी तरीके से रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, इस बैट के अंदर बिल्कुल ही ये सबसे ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है। और जिस भाई का ये बैट है, उन्होंने इसके अंदर कुछ कीलें भी लगा रखी हैं, जिससे कि उनका बैट ये जो डैमेज है ये कवर हो जाए। बट कभी भी कीलों से बैट का जो डैमेज है वो कभी कवर नहीं होता। तो दोस्तों, आज इसमें हम यही देखेंगे कि बैट कैसे रिपेयर होगा। और प्लीज़ लास्ट तक बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। कहीं से कहीं तक भी बोरिंग नहीं है। वीडियो के अंदर काफ़ी अच्छी से रिपेयर किया गया है और इसे एकदम ज़बरदस्त कर दिया गया है बैट को। अगर दोस्तों किसी को न्यू बैट या ओल्ड बैट या क्रिकेट किट की रिक्वायरमेंट है, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा, वहाँ से मुझे सीधा कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। दोस्तों यार, अगर वीडियो वाकई में अच्छी हो तो चैनल भी सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत।
What we do here is go back.
है।